हेलो, वेलकम टू माय चैनल टीनीज टू टीन्स। आपकी बेबी अगर बर्प करता है तो आपको लगेगा कि आप सबसे बड़ा एग्ज़ाम पास कर गए, क्योंकि इफ़ देयर इज़ अ डिफ़िकल्टी इन बर्पिंग, बच्चा रोते रहेगा, बच्चा दूध नहीं पिएगा और एक फसीनेस बिहेवियर जैसे बच्चा को नेक्स्ट फीड में भी दिक्कत होगा। तो बर्पिंग का बहुत सारा टेक्निक्स है। द फर्स्ट एंड इनिशियल टेक्निक्स जो कि ट्रेडिशनल टेक्निक माना जाता है, बच्चों को कंधे में रख के आप नीचे से ऊपर की तरफ रब कीजिए। सेकंड टेक्निक जो है, बच्चा को आप सामने की तरफ बैठा के और थोड़ा बहुत लीन डाउन करके आप नीचे की तरफ ऊपर रब कीजिए। थर्ड टेक्निक, आप बच्चे को अपने लैप के ऊपर सुला के एक साइड फेस करके आप नीचे की तरफ ऊपर रब कीजिए। फोर्थ टेक्निक जो है वो आप कर सकते हैं, बच्चा को बैठा के आप चिन में सपोर्ट दीजिए और टमी में रब कीजिए। तो क्या आपने आवाज़ सुनी? थैंक यू।